अगर आप अपनी रंगोली पर बिल्कुल रियलिस्टिक वाटर ड्रॉप इफेक्ट बनाना चाहते हैं तो इस आसान टेक्निक को फॉलो करें। सबसे पहले कोई भी बैकग्राउंड बना लीजिए। आपका बैकग्राउंड किसी पत्ती यानी लीफ या फ्लावर या किसी भी डिज़ाइन का हो सकता है। मैंने यहाँ एक सिंपल ग्रीन बैकग्राउंड लिया है। अब हमें इस ग्रीन कलर के अलग अलग शेड्स तैयार करने हैं। सबसे पहले ग्रीन में थोड़ा सा येलो मिलाकर एक हल्का शेड बनाइए। फिर उसी शेड में थोड़ा सा वाइट मिलाकर उससे भी हल्का शेड तैयार कर लीजिए। अब हम ग्रीन के दो डार्क शेड बनाते हैं। इसके लिए ग्रीन में थोड़ा सा ब्लैक मिलाकर एक डार्क शेड बनाइए और फिर उसी में थोड़ा सा ब्लैक मिलाकर सबसे डार्क शेड तैयार कर लीजिए। इस तरह हमारे पास कुल 5 शेड्स तैयार हो जाते हैं, एक ओरिजिनल ग्रीन, 2 लाइट शेड्स और 2 डार्क शेड्स। अब सबसे डार्क शेड से अपनी पसंद के आकार में वाटर ड्रॉप की आउटलाइन बना लीजिए। बार ड्रॉप को ऊपर से नीचे की ओर भरना है। ऊपर सबसे डार्क शेड रखें और धीरे धीरे कम डार्क, फिर ओरिजिनल ग्रीन, उसके बाद हल्का शेड और आखिर में सबसे हल्का शेड इस्तेमाल करें। इससे ड्रॉप में एक नेचुरल ग्रेडियंट बन जाता है। देख सकते हैं मैंने ऊपर से नीचे की ओर कैसे डार्क शेड से लाइट शेड तक फिल किया है ड्रॉप को। अब जहाँ सबसे हल्का शेड ख़त्म हो रहा है उसके ठीक नीचे ड्रॉप की शैडो बनाइए। पहले सबसे डार्क शेड से और फिर उससे थोड़ा हल्के डार्क शेड से हल्का सा ब्लेंड कीजिए। इससे शैडो का रियल इफेक्ट आएगा। अब लास्ट में सफ़ेद रंग से ड्रॉप पर एक छोटा सा हाईलाइट बना दीजिए। यही हाईलाइट आपके वाटर ड्रॉप को बिल्कुल असली जैसा लुक देता है। इसी टेक्निक से आप अपने रंगोली पर और भी अलग अलग शेप के वाटर ड्रॉप्स बनाइए। इससे आपके रंगोली पर एक खूबसूरत सा वाटर ड्रॉप का इफ़ेक्ट तैयार हो जाएगा। ऐसे ही सिंपल रंगोली टेक्निक सीखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मुझे फॉलो करना बिल्कुल ना भूलिए। थैंक यू।